हेलो फ्रेंड्स। आज हम लोग सी एस आई आर एनिमल के टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे। सी एस आई आर एनिमल का जो टाइपिंग टेस्ट है ये 10 मिनट्स का होगा। इसमें इंग्लिश के लिए 35 वर्ड्स पर मिनट का मिनिमम लिमिट रखा गया है और हिंदी के लिए 30 वर्ड्स पर मिनट का। इसमें इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट में जो 35 वर्ड्स पर मिनट है, इसमें 10,500 की डिप्रेशन पर आवर का एवरेज के हिसाब से कैलकुलेट किया जाएगा, जिसमें 5 की डिप्रेशन एक वर्ड के लिए रहे। और जो 30 वर्ड पर मिनट हिंदी के लिए है, उसमें 9,000 की डिप्रेशन पर आवर का एवरेज कैसे कैलकुलेट किया जाएगा और 5 की डिप्रेशन ईच वर्ड के लिए रहेगा। इस टेस्ट में बैक स्पेस अलाउड नहीं रहेगा। पैराग्राफ जो मिलेगा आप लोग को टाइपिंग टेस्ट के लिए वो स्क्रीन पे अवेलेबल रहेगी और स्क्रीन पे अदर इंस्ट्रक्शंस भी गिवन रहेगी आपको। और आपको जो भी वहाँ के इन्विजिलेटर इंस्ट्रक्शन देंगे उनको क्लियरली सुनना है, उनके अकॉर्डिंग फॉलो करना है। वहाँ पर अगर आप कोई भी डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं तो आपको डिबार कर दिया जाएगा टेस्ट। अब जो जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन एडमिट कार्ड पे दिए हुए हैं उनको देख लेते हैं हम लोग। कैंडिडेट्स आर एडवाइज टू कैरी एडमिट कार्ड। द एडमिट कार्ड कॉपी विल बी सबमिटेड टू द एग्जाम सेंटर। कैंडिडेट को अपना एडमिट कार्ड लेके जाना है। एडमिट कार्ड का जो कॉपी रहेगा वो एग्जाम सेंटर पे सबमिट हो जाएगा और कोई भी एक वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाना है जिसमें उनका फोटो क्लियरली दिखे। फोटो और नेम मैच किया जाएगा और सेंटर पे आप लोग का बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन भी किया जाएगा और एनी काइंड ऑफ वॉचेस और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आर नॉट अलाउड। द कैंडिडेट मस्ट नॉट राइट एनीथिंग ऑन द एडमिट कार्ड और आइडेंटिटी प्रूफ। आप लोग जो भी आइडेंटिटी प्रूफ ले जाइएगा उसमें कुछ भी लिखा हुआ नहीं होना चाहिए एक्स्ट्रा और एडमिट कार्ड पे भी आप लोगों को कुछ नहीं लिखना है। प्रैक्टिस के लिए आप लोग टाइपिंग मित्रा वेबसाइट का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ आप लोग को सभी तरह के एग्ज़ाम की टाइपिंग प्रैक्टिस सेट्स मिल जाएंगी। आप अपने एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग यहाँ प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे हमारा सी एस आई आर एन एम एल का एग्ज़ाम है तो हम लोग सी एस आई आर जी एस ए टाइपिंग में क्लिक करेंगे। यहाँ हमें 3-4 फ्री सेट्स मिल जाती हैं और बाद बाकी प्रीमियम है, तो हमें प्रीमियम अगर यूज़ नहीं करना है तो लॉगिन करके फ्री वाले टेस्ट में क्लिक करके फ्री टेस्ट दे सकते हैं। यहाँ से प्रैक्टिस हो जाएगी अच्छा खासा। जिनका भी एग्ज़ाम कल या परसों है वो यहाँ लॉगिन करके प्रैक्टिस टेस्ट दे सकते हैं और अपना टाइपिंग स्पीड बढ़ा सकते हैं। अब बात करें टाइपिंग टेस्ट के क्वालिफाइंग क्राइटेरिया की, तो इसमें इंग्लिश के लिए 35 वर्ड्स पर मिनट की नेट टाइपिंग स्पीड रिक्वायर्ड है क्वालिफाइंग के लिए, और हिंदी के लिए 30 वर्ड्स पर मिनट की नेट टाइपिंग स्पीड रिक्वायर्ड है। ठीक है, नेट वर्ड्स पर मिनट का जो फॉर्मूला है, इसके लिए हमारे जितने हम लोग वर्ड्स पर मिनट टाइप करते हैं उससे हमारा जो भी मिस्टेक या एरर होता है उसको डिडक्ट किया जाता है और नेट टाइपिंग स्पीड कैलकुलेट की जाती है। नेट टाइपिंग स्पीड के अकॉर्डिंग हमें क्वालिफाइड और डिसक्वालीफाइड डिक्लेयर किया जाएगा। इसलिए जितना हो सके मिस्टेक्स कम से कम करना है और अपने टाइपिंग पे फोकस करते हुए टाइप करना है। कोई जानकारी चाहिए होगी तो कमेंट कीजिएगा, मैं कमेंट्स के रिप्लाई कर दूंगा। आप बाकी ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। धन्यवाद।